नमस्कार, मेरा नाम रश्मि कोटरीवाला है। आज चित्रवेद के लिए मैं अपनी खुद की लिखी कविता आते वक्त आपको सुनाने वाली हूँ। आशा करती हूँ आपको भी यह पसंद आएगी। आते वक्त, आते वक्त तुम्हारे सिरहाने मुट्ठी भर आकाश रखाई थी। वो जो ढूंढ रहे थे तड़के उस दिन, वो एक सितारा मेरा और एक सितारा तुम्हारा मैंने लगा दिया है आईने पर। एक छोटी सी सीप जिसमें मोती नहीं थे, केवल दो लफ्ज थे, मेरे तुम्हारे नाम। तुम्हारी मेज पर रखी डिबिया में रखती थी मैं। और वो जो सपनों का इंद्रधनुष था ना, जिसमें साथ बैठकर रंग भरे थे, दरवाजे के पीछे लगी खूंटी पर टांग दिया है मैंने। एक गुलाब की सूखी पंखुड़ी जो कल खिड़की से उड़ाई थी, और वो बारिश की बूंदे जिसमें हम तुम भीगे थे, उन्हें मिलाकर बाल्टी में तुम्हारे नहाने को रखाई थी। हमारी पहली होली पर तुमने जो मुझ पर गुलाल छिड़का था, उसकी बिंदी मेरी पसंद वाली कमीज के कॉलर के पीछे लगा दी थी मैंने। उससे शायद मेरे बदन की खुशबू आए, गरम बनाकर टिफिन में अपने कुछ एहसास रखे थे, धो पोंछकर अपने सारे अरमान पतीले में पका आई थी। भूख लगे तो खा लेना। अगले कमरे में औंधी पड़ी सो रही होंगी, चैन की नींद हमारी यादें, विस्मृति की चादर शायद बदन से सरक गई है। हो सके तो रात में उठकर एक बार संभाल लेना। निकलते निकलते तुम्हारे बाड़े की तुलसी में मैंने अपनी आंखों की नदी उंडेल दी थी। देखना, कल तक शायद नए पत्ते आ जाएंगे। आते वक्त तुम्हारे घर के किसी कोने में मैं अपना आप भूल आई थी। किसी और की नजर पड़ने से पहले ढूंढ सकूं तो मुझको मेरा आप जरा लौटा देना, मुझको मेरा आप जरा लौटा देना।